गहरे जंगल में एक युवक खो गया। उसकी सांसें तेज हो रही थीं और चारों ओर चुप्पी छाई हुई थी। अचानक धुंध से आती एक हल्की आवाज ने उसे चौंका दिया। यहां आओ, हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। पहले उसे लगा कि ये उसकी कल्पना है, लेकिन आवाजें और स्पष्ट हो गईं। उसने अपने कदम बढ़ाए, सर्द हवा ने उसके चेहरे को छुआ। हर कदम पर उसे लगता कि कोई उसके पास है। अंधेरा और घना हो गया, लेकिन उसके मन में घर लौटने की एक तीव्र इच्छा थी। बस थोड़ा और, यहां आओ। आवाज ने उसे मजबूर किया। उसने दौड़ना शुरू किया, लेकिन धुंध ने उसे और उलझा दिया। जब उसने एक पुरानी झोपड़ी देखी तो उसे लगा कि यह उसका घर है। झोपड़ी के दरवाजे पर पहुंचा तो भीतर से एक हल्की रोशनी आई। उसने दरवाजा खोला और अंधेरे में घुस गया। अंदर कोई नहीं था, लेकिन आवाजें और तेज हो गईं। दीवारों पर अजीब चित्र थे, जैसे किसी ने उसे यहां लाने के लिए बनाया हो। तभी उसे एहसास हुआ, ये आवाजें उसे वापस लाने के लिए थीं, लेकिन वह तो कभी लौट नहीं सकता। उसकी आत्मा अब इस जंगल में खो गई थी, हमेशा के लिए, और धुंध ने उसे अपने में समा लिया।